बहुत तेज बारिश हो रही क्या? मेरा जाने तो जा ही नहीं पाए, भाई रेडी में बेचारी अपने लाने। भाई इंतजार कर रही हैं, अब जा ही नहीं पाए थे, गाँव में नहीं जा देखो पाए। रोड भर गया मम्मी। देखो कितनी तेज बारिश हो रही, देखो बारिश छत पे चले नहाने हैं। छत पर। देखो फ्रेंड्स कितनी बारिश हो रही, लेकिन बारिश को मजा ले ना, छत पे टप लगा के घूम रहे हैं मम्मी। वो जटा नाली साफ करने चली है, नहाने में है। जाम हो गई नाली, देखो तो पानी भर रहा है। बाल तो उड़े हो, देखो जोका बनी मम्मी और लगा पानी छत भर गई। छत भर गई, देखो और ये छत भर गई, नहा लियो, वो काम बाद में करियो। अरे जाली जाम हो गई, छत भर गई, देखो छत है ना मोड़ी। एक तो मजा आ रहा देखो है कितनी तेज बारिश हो रही, जाली खींच दे दे। माँ वीडियो बना रहे जो नहीं है, छत में नहा ले रहेंगे। उड़ जा मम्मी, पूरी पानी नहीं जा रहा वहाँ पानी।